हेलो बच्चों, कैसे हो? आज देखो हेलीकॉप्टर है, उड़ान भरेगा यहाँ पर। ये देखो एरोप्लेन अड्डा है। हेलीकॉप्टर देखो यहाँ से आज उड़ान भरेगा। देखो कितनी जनता आई है देखने के लिए। वाह, बहुत सारे। ये देखो स्पाइडरमैन भैया भी आए हैं। ये देखो और पक्षी जिनावर। वाह, कितने सारे स्पाइडरमैन भी हैं और वो भी हैं। पैरट भी है देखने के लिए आए हैं। आज देखो हेलीकॉप्टर उड़ान भरेगा। इस सबको देखने के लिए आए। कौन कौन आया? ये देखो छोटी छोटी गाड़ियाँ भी हैं। वाह, ये देखो। ओ नो, देखो तबला वाले भी हैं। ये देखो उड़े हुए हैं। वाह, ये देखो उड़ान भरने के लिए जा रहा है। अब देखो उड़ान भरेगा। ये देखो कैसे उड़ान भरता है, देखते हैं हम। ये देखो हेलीकॉप्टर उड़ान भरने के लिए जा रहा है। वाह, उड़ने लगा है। देखो कैसे उड़ रहा है। वाह वाह। ओ नो, देखो कैसे उड़ रहा है। वाह, ये देखो ये हेलीकॉप्टर उड़ने लगा है, ऊपर चला गया। वाह, ये देखो उड़ान भर रहा है हेलीकॉप्टर। कितना सुंदर लग रहा है। देखो ऊपर आ गया है कत्ते। ये देखो नीचे छोटे छोटे लग रहे हैं स्पाइडरमैन भैया और बाकी के जिनावर। ये देखो उड़ रहा है। अब देखो उड़ते उड़ते कहाँ जाएगा। ये देखो उड़ गया है हेलीकॉप्टर। अब देखो एरोप्लेन आएगा यहाँ पर। एरोप्लेन भरेगा अपने। एरोप्लेन अड्डा है। अब देखो एरोप्लेन उड़ता उड़ता आएगा। और नो, ये देखो एरोप्लेन वाली उड़ता उड़ता। वाह, कितना सुंदर एरोप्लेन है। अब देखो उड़ता उड़ता आ रहा है। अब देखो लैंड होएगा यहाँ पर। ये देखो एरोप्लेन यहाँ पर उतरेगा। वाह, ये देखो यहाँ पर एरोप्लेन उतर गया है। ये कितने जानवर देखने के लिए आए हैं इसको। वाह, ये देखो पैरट भी आया है देखने के लिए। इसके आगे जंगल का राजा शेर भी है। और नो, हल्क भैया भी हैं। हल्क भैया भी आए हैं एरोप्लेन को देखने के लिए। अब देखो ये यहाँ से उड़ जाएगा एरोप्लेन। इसको हम उड़ा देते हैं। और नो, ये देखो उड़ रहा है अपने अड्डे पे से। वाह, एरोप्लेन उड़ रहा है यहाँ पर से। देखो, और नो, उड़ गया एरोप्लेन। उड़ गया। अब देखो दूसरा एरोप्लेन आएगा। अब देखो दूसरा एरोप्लेन आता है यहाँ पर। देखो उड़ता उड़ता आएगा, यहाँ पर लैंड हो जाएगा। वाह, ये देखो। और नो, ये देखो दूसरा एरोप्लेन आ लिया है। वाह, देखो यहाँ पर लैंड हो गए। ये देखो उतर रहा है यहाँ पर। वाह, ये देखो ये उतर गया एरोप्लेन यहाँ पर। कितना सुंदर लग रहा है। वाह, बहुत अच्छे। अब देखो यहाँ से उड़ान भरेगा एरोप्लेन। अब इसको हम उड़ा देते हैं। वाह, ये देखो उड़ रहा है। और नो, ये तो उड़ रहा है अपना। वाह, जाओ एरोप्लेन वाले भैया। और देखो कौन कौन देखने के लिए आए थे यहाँ पर। और नो, डोलू भोलू भी आए हैं देखने के लिए। वाह, डोलू भोलू कितने प्यारे लग रहे हैं। डोलू भोलू एरोप्लेन को देखने के लिए आए थे। हाँ, और नो, और कोई हल्क भैया भी आए थे। ये देखो स्पाइडरमैन भैया भी आए थे। इनकी गाड़ी है पीछे जो खड़ी है, स्पाइडरमैन भैया गाड़ी है। और नो, इसके स्पाइडरमैन भैया के दोस्त भी हैं। तो वाह, कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों दोस्त हैं। वाह, कितने प्यारे लग रहे हैं। और रैबिट खरगोश भी है यहाँ पर। तो ये देखो कितना प्यारा लग रहा है खरगोश। ये सब देखने के लिए आए थे एरोप्लेनों को। और क्या है? और नो, तबला वाले भैया भी हैं। तो बहुत प्यारे लग रहे हैं। और क्या है? जेबरा भी है। तो बहुत तगड़ा लग रहा है। वाह, देखो और कौन कौन है। ये देखो आज यहाँ पर हेलीकॉप्टर लैंड हुआ था। ये देखो इसके सहायता के लिए पुलिस वाले भैया भी खड़े हैं। ये देखो पुलिस वाले भैया गाड़ी इसलिए क्योंकि कोई दिक्कत नहीं हो जाए। ये देखो और बहुत सारी जनता है। ये देखो सब देख रहे हैं एरोप्लेन को, हेलीकॉप्टर को उड़ता हुआ। ये देखो यहाँ से लैंड हो गया था। अब दूसरा हेलीकॉप्टर आया है। देखो पुलिस वाले भैया खड़े हैं, कभी कोई परेशानी हो लगे। ये देखो कितनी जनता देख रही है हेलीकॉप्टर को। वाह, ये तो बहुत सुंदर हेलीकॉप्टर लग रहा है। देखो और बच्चे, देखो छोटी छोटी गाड़ियाँ भी हैं हमारे पास। ये देखो कितनी प्यारी लग रही हैं। व्हाइट कलर की गाड़ियाँ भी हैं। ये देखो इसमें सब देखने के लिए आए थे। देखो एक और गाड़ी है। वाह, देखो स्पाइडरमैन भैया हैं। ये तो बहुत प्यारे लग रहे हैं। ये देखो और बाकी के सब हैं। शेर, वाह, जंगल का राजा शेर है, तो खा जाएगा। और नो, इससे तो बचना चाहिए हमको। और क्या है? और नो, ये तो छोटा चीता है। चीता का बच्चा आ गया है शायद। ये देखो कितना तगड़ा है। और नो, ये तो बहुत खतरनाक है। इसको हमको भगाना चाहिए।